हेलो गाइस, मैं और मैं हूँ रोहन और आज हम वापस आ गए एक और नई वीडियो के साथ। और वीडियो क्या होने वाली है? वीडियो यही होने वाली है। तो वीडियो को आखिरी तक देखो, सपोर्ट करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करो अपने दोस्तों में। तो चलो मिलते हैं वीडियो के बाद। भैया बहुत तेज जुकाम हो गया। फोर्टिस कहाँ पड़ेगा? फोर्टिस, हाँ सॉरी। आप बहुत तेज जुकाम किस साइड है? एक्सक्यूज मी, अब बहुत तेज जुकाम हो गया। फोर्टिस किस साइड पड़ेगा? सॉरी अंकल, ये जो फोर्टिस है किधर पड़ेगा? यहाँ से राइट होगा। जुकाम हो रहा? हाँ। कहाँ से आया है? अरे अंकल यहीं से आया हूँ मैं। बदमाशी कर रहा है क्या? है तो जुकाम है। फोर्टिस किधर पड़ेगा? बहुत तेज जुकाम हो गया। फोर्टिस कहाँ पड़ेगा? सीधा जाके वही कह रहा हूँ, बहुत जोर से जुकाम हो गया है। कहाँ पड़ेगा फोर्टिस? अरे वो ना फोर्टिस, ये फोर्टिस किधर की साइड पड़ेगा? क्या क्या भैया? अरे ठीक आ गई भैया, ठीक आ गई। फोर्टिस किधर है? क्या है? अरे बता दो। फोर्टिस कहाँ पड़ेगा? सॉरी, फोर्टिस किधर पड़ेगा? जुकाम है भैया। कहाँ? सॉरी, फोर्टिस किस साइड पर? फोर्टिस का? फोर्टिस इधर से जाओगे। अरे भैया मेरा ऊपर। फोर्टिस किधर पड़ेगा? जुकाम हो रहा है। ये जुकाम है? हाँ भैया। तो पैसे दे दो। सॉरी सॉरी, आई एम सॉरी। हाँ क्या कहते हो? कहाँ से राइट? ओके थैंक यू। फोर्टिस किधर पड़ेगा? आगे राइट। क्या मजाक कर रहे हो? अरे यार वो जुकाम है। जुकाम हो गया है। फोर्टिस कहाँ पर है? वही कह रहा हूँ, बहुत तेज जुकाम हो गया है। फोर्टिस बता दो। अरे अंकल नाक निकल गई। फोर्टिस किधर की साइड पड़ेगा? अरे भैया, अरे भैया जुकाम है थोड़ा। ये फोर्टिस कहाँ पड़ेगा अंकल? सॉरी, फोर्टिस कहाँ पड़ेगा? कहाँ पड़ेगा? बहुत तेज जुकाम हो गया। फोर्टिस बता रहे हैं कहीं आसपास। सॉरी भैया, सॉरी यार। जुकाम बहुत ज्यादा हो रहे हैं। कहाँ है फोर्टिस? किस साइड बताया? किस साइड बताया?